क्या नाम है पूरा आपका? प्रतीक्षा पाठक। प्रतीक्षा पाठक। प्रतीक्षा, क्या दिक्कत आ रही है तुमको? मेरे फिंगर में स्वेलिंग और दर्द होता है। दर्द हो रहा है, कब से हो रहा है लगभग आपको? हफ्ते दिन से। हफ्ते 10 दिन से। इसके पहले कोई समस्या नहीं हुई थी? नहीं। चलो ठीक है प्रतीक्षा, तो अपन इसको क्लियर करते हैं, ठीक है। हमारे पास है प्रतीक्षा पाठक जी, जो कि हमने सर्वाइकल पेन और रेफर्ड पेन से लेके आए, तो उनकी जबानी सुनते हैं कैसा फील कर रहे हैं। प्रतीक्षा, अभी कैसा लग रहा है? हाथ मूव करके बताओ।